आपके घर के सेफ में, बैंक के वॉल्ट में, ड्रेसर के ड्रॉअर में। एक ऐसी चीज है जो इंडिया को स्ट्रॉन्गर बना सकता है, आपका पुराना सोना। तो इस दिवाली क्यों ना उसे ही एक्सचेंज करके नई ज्वेलरी खरीदे। भारत का ऑलमोस्ट सारा सोना इंपोर्ट होता है, लेकिन अगर आप पुराना सोना एक्सचेंज करेंगे तो इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा, जिससे अपना देश स्ट्रॉन्गर बनेगा, है ना। आपका पुराना सोना तनिष्क में एक्सचेंज करें और बनाए भारत को और भी सुनहरा। जय हिंद, मैं नैना न्यूज अंडमान 24/7 में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज की खबरों में बेहद चिंताजनक विषय शामिल है। बच्चों की मौत से जुड़ी हुई एक संभावित दवाई त्रासदी हमारी चर्चा का मुख्य विषय है। हाल ही में मध्य प्रदेश और राजस्थान में दर्जनों छोटे बच्चे की मृत्यु की खबरें सामने आई है, जिनमें जांच में यह शक जताया गया है कि ये मौतें कफ सिरप के दूषित तत्वों से हो सकती है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में कम से कम 6 बच्चों की मौत हुई है, जिनमें किडनी फेलियर की बातें सामने आई है। राजस्थान में भी संबंधित मामलों की जांच शुरू हो गई है। केंद्र सरकार तथा राज्य सरकारों ने कोल्ट्रिफ नामक कफ सिरप के एक विशिष्ट बैच SR13 मई 2025 तारीख वाला को संदिग्ध घोषित किया है और जनता को इसे उपयोग न करने की चेतावनी दी है। इस बैच में डाईएथेरिन ग्लाइकोड DEG नामक विषैला रसायन सेमा से अधिक मात्रा में पाया गया है। तदुपरांत कई राज्यों ने इस सिरप की बिक्री और वितरण पर रोक लगा दी है। अब हम बात करते हैं यह कैसे संभव हुआ, या विषाक्तता किस तरह बच्चों को प्रभावित करती है और क्या कारण हो सकते हैं। विशेषज्ञों के अनुसार डाईएथाइलिन ग्लाइकोड DEG एक औद्योगिक रसायन है जिसे सामान्य रूप से दवाओं में नहीं होना चाहिए। यदि यह दवाओं में प्रवेश कर जाए तो यह गुर्दों को गंभीर रूप से नुकसान पहुंचा सकता है और एक्यूट किडनी फेलियर हो सकता है। कई अंतरराष्ट्रीय मामलों में कफ सिरप में DEG या एथिलीन ग्लाइकोड की मिलावट पाई गई थी, जिससे कई बच्चे मारे गए थे। विशेषज्ञों का कहना है कि दवाओं की सामग्री जैसे ग्लाइसरीन आदि आपूर्तिकर्ता से सही तरीके से परीक्षण न करके लिए जाने के कारण या जानबूझकर मिलावट के चलते यह त्रासदी हो सकती है। बच्चों में शुरुआत में लक्षण सामान्य जुकाम या किडनी समस्या जैसा नहीं दिखता, जैसे गर्मी, पेशाब का कम, सुस्ती, उल्टी, लेकिन जैसे जैसे विष का असर दिखता है, गुर्दे फेलियर की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। अब इस पर यह जानना जरूरी है कि इस त्रासदी पर सरकार व स्वास्थ्य विभाग ने क्या क्या कदम उठाए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बयान दिया है कि यह सिरप मानदंडों से अधिक स्तर पर पाया गया है। संबंधित राज्य सरकारों ने इस सिरप की आपूर्ति पर रोक लगा दी है। अनेक जिलों और राज्यों में दवा नियंत्रण अधिकारियों को तुरंत फिजूल दवाओं को जब्ती की निर्देश दिया गया है। दोषियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की चेतावनी दी गई है। अब सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अभिभावकों को किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि बच्चों को इस प्रकार की त्रासदी से बचाया जा सके। स्वयं दवा ना दे, कभी भी बिना डॉक्टर की सलाह के कफ सिरप ना दे, खासकर छोटे बच्चों को। सिरप की विवरणिका जांचें। यदि कोई सिरप उपयोग होना है तो उसकी निर्माता, कंपनी, बैच नंबर, निर्माण तिथि आदि की जानकारी चेक कर ले। लक्षणों पर भी ध्यान दे। यदि बच्चा कम पेशाब कर रहा है, अत्यधिक सुस्त है, उल्टी या कमजोरी महसूस कर रहा है तो तुरंत डॉक्टर को दिखाए। अगर कहीं संदेह हो तो एक से अधिक डॉक्टरों की सलाह लेने में संकोच ना करें। यदि आपके पास संदिग्ध सिरप हो तो उसे दवा नियंत्रण अधिकारी या स्वास्थ्य विभाग को बताएं ताकि वो इस दवा की जांच कर पाए। यह घटना हमें पुनः याद दिलाती है कि दवाओं की गुणवत्ता और नियामक नियंत्रण कितना महत्वपूर्ण है। एक मामूली चूक पूरे परिवार की खुशियां छीन सकती है। हम अपने चैनल के माध्यम से आप सभी से यह अपील करते हैं कि अपनी सुरक्षा और अपने बच्चों की सुरक्षा के लिए सतर्क रहें। डॉक्टर की सलाह ले,
संदिग्ध दवाओं से दूर रहे और किसी भी प्रकार की अनियमितता तुरंत संबंधित अधिकारियों को सूचित करें। आने वाले समय में इस मामले की जांच रिपोर्ट और आगे की कार्यवाही क्या होती है हम आपके सामने जरूर लाएंगे। अगर आपको हमारा आज का यह कार्यक्रम सूचनात्मक एवं ज्ञानवर्धक लगा हो तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और जी हाँ, कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। इसी के साथ मैं नैना न्यूज़ अंडमान 24/7 की आज की इस कड़ी से विदा लेती हूँ। जय हिंद।